Now another problem related to conditional operators. Let's see first one one by one. First of all, problem 4. Observe this problem. We are testing, check the given character is equivalent to vowel or not. As we know, there are 10 vowels are possible. Upper A, I, E, O, U. A, I, E, O, or character U. Similarly, maybe in lower case. Lower case mein possible case kitne honge? Again, 5 possible case. A, E, I, O, U. Total 10 vowels possible in English language or English statement. English ke case mein total symbols kitne? 52. 26 upper letters, 26 lower letters. Out of them, how many vowels are possible? There are 10 vowels are possible. Then how to check given character is vowel or not? So, in this case, character CS ka value match kisse karenge? First of all, A, then I. Total 10 vowels possible. Isliye conditions bhi kitne required honge in this case mein? There are 10 conditions are required. First of all, CH ka ask value match karenge? A se, small a. If CH equals to, if ASCII value of character CH is equal to ASCII value of A, then इनको combine किससे करेंगे different conditions को? अगर आपके पास एक से ज़्यादा conditions हैं, then multiple conditions को combine करने के लिए always use करते हैं logical operator. Then इस case में logical operator कौन सा required हुआ? Or not or and. इस case में anytime कोई भी character या तो अपर ही हो सकता है या लोअर ही हो सकता है, या तो अपर ही हो सकता है लोअर ही, मींस एनीवन मींस क्या, एनीवन कंडीशन इज ट्रू देन ओवरऑल रिजल्ट इज आल्सो ट्रू. देन इसको कंबाइन किससे करोगे? और ऑपरेटर, या तो सीएच का वैल्यू स्मॉल ए के बराबर, सॉरी अपर ए के बराबर है, या फिर अपर ई के बराबर है, या फिर अपर आई ई ओ यू, सिमिलरली ए ई आई ओ यू, लाइक दैट. तो इस केस में टोटल 10 कंडीशंस होंगे. इन सभी कंडीशंस को कंबाइन करेंगे बाय यूजिंग लॉजिकल और ऑपरेटर्स. नेक्स्ट कंडीशन 4, आई सेम एज सी एच. इफ सी एच इक्वल आइदर अपर ए और ई, और सी एच इक्वल अपर आई, और CH equal means ASCII value of character given character CH is equivalent to O, character O, और ASCII value of CH is equals to U, character U. Similarly, next one we are testing for A. ASCII value of CH equals to small a. तो इस टाइप से टोटल कितने कंडीशन स्टार्ट करने दे रहा? 10 कंडीशंस. देन हाउ टू राइट एवो प्रॉब्लम्स? सिंपली सेम एज प्रीवियस. वॉइड मैन डिक्लेयरिंग रिक्वायर्ड कैरेक्टर वेरिएबल समथिंग CH. अगेन सेम एज previous example, reading inputs from a keyboard for this character CH, therefore writing some message, enter character, then reading character value using scanf function %c, address of CH, then conditional expression write karenge inside printf function for displaying some message either yes or no, therefore message type is string, therefore we are writing format specifier as %s. Then conditions kya put karenge? All 10 conditions in the form of conditional operator, then like that CH. If CH equals to A, or CH equals to E, or CH equals to ASCII value of I,
और सी ASCII वैल्यू ऑफ सी एच इक्वल इक्वल्स टू ओ और ASCII वैल्यू ऑफ गिवन कैरेक्टर सी एच इज इक्वल इक्वल्स टू ASCII वैल्यू ऑफ ओ ASCII वैल्यू ऑफ यू और ASCII वैल्यू ऑफ गिवन कैरेक्टर सी एच इज इक्वल इक्वल्स टू आइदर स्मॉल ए और ASCII वैल्यू ऑफ सी एच इज इक्वल इक्वल्स टू स्मॉल ई और ASCII वैल्यू ऑफ सी एच इक्वल इक्वल्स टू स्मॉल आई मीन्स इसमें कंपेरिजन किसका हुआ सी एच के रिस्पेक्ट में ASCII वैल्यूज का नॉट अ कैरेक्टर सेम एज इफ ASCII वैल्यू ऑफ सी एच इज इक्वल इक्वल्स टू ओ और फाइनली ASCII वैल्यू ऑफ सी एच इज इक्वल इक्वल्स टू यू मीन्स अगर इनमें से एक भी कंडीशन ट्रू है इफ एनी कंडीशन इज ट्रू तो इसका मीनिंग क्या है सी एच इज इक्वेलेंट टू वोवेल्स देयरफॉर वी आर डिस्प्लेइंग सम मैसेज ट्रू मैसेज एच यस अदरवाइज से नो देन क्लोजिंग ऑफ प्रिंटएफ फंक्शंस क्लोजिंग दिस प्रोग्राम दिस द सॉल्यूशन ऑफ प्रॉब्लम 4 नेक्स्ट वन We are solving problem 3. Problem 3 is also somewhat similar to problem 4. But what is the difference? Previous case में आपने test किसके लिए किया है? Conditions किसके लिए write किया? Only 4. Checking vowels. But in that case, checking for consonants. Consonants के respect में सबसे पहले check किया करो. Consonants के लिए इस type से 1x1 conditions start करें. As we know, total characters कितने हैं? 26 upper character, 26 lower. Out of them, 5 upper consonant, upper vowels and 5 lower vowels. Consonants कितने हैं? Consonants are remaining, 21 and 21. Means total consonants कितने हैं? In English के केस में 42 consonants. तो इस केस में अगर आप directly consonants के लिए conditions start करोगे, then total conditions कितने required होंगे? Like 1x1 as 42 conditions. दूसरा केस क्या है? आप check किसके लिए करोगे? Only vowels के लिए. अगर vowels नहीं, then 100% क्या हुआ? Consonant. तो सबसे पहले check क्या करेंगे? That condition. अगर इनमें से एक भी condition true है, then type क्या हुआ इसका? Vowel. अगर सारे के सारे कंडीशन फॉल्स हैं, सारे कंडीशन फॉल्स चेक करने के लिए अप्लाई क्या करेंगे? नॉट ऑपरेटर, जस्ट रिवर्स. मीन्स वोवेल्स कंसोनेंट क्या है? जस्ट रिवर्स ऑफ वोवेल्स. तो वोवेल्स के केस में कंडीशन है अप्लाई किया, लेकिन इस कंडीशन को मैंने नॉट के नॉट ऑपरेटर के थ्रू जस्ट इन्वर्ट कर दिया है. मीन्स एक कंडीशन किसके लिए राइट हुआ था? वोवेल्स के लिए. अगर वोवेल्स के केस में ट्रू है, देन नॉट से फॉल्स में कन्वर्ट हो जाएगा. देन अगर कोई भी अगर एक कंडीशन फॉल्स है तो इसका मतलब क्या है? गिवन कैरेक्टर इज नॉट अ वोवेल्स. अगर कंडीशन फॉल्स है तो इसका मीनिंग क्या? गिवन कैरेक्टर इज नॉट अ वोवेल्स. देन फॉल्स के साथ अप्लाई क्या होगा? नॉट ऑपरेटर. नॉट इसको कन्वर्ट किस में कर देगा? ट्रू में. मीन्स नॉट का वर्किंग क्या? ट्रू को फॉल्स में कन्वर्ट करना, फॉल्स को ट्रू में कन्वर्ट करना. अगर वोवेल्स नहीं है देन 100% ये पर्टिकुलर कंडीशन कैसा है? फॉल्स. फॉल्स के साथ जब नॉट अप्लाई होता नहीं, कन्वर्ट किस में जाए? ट्रू में. देन ट्रू में कन्वर्ट होने के बाद नेक्स्ट अब चेक क्या करना है? मीन्स कंडीशन नॉट ऑपरेटर की वजह से ट्रू होने से केवल इतना क्लियर हो जाएगा, गिवन कैरेक्टर इज नॉट वोवेल्स. इन वोवेल्स के अलावा कंसोनेंट चेक करो. लेकिन कंसोनेंट के अलावा हो सकता है कैरेक्टर डिजिट हो सकता है सम अदर स्पेशल सिंबल हो लाइक दैट. देन अब आपको चेक क्या करना है? अगर कंसोनेंट नहीं है, सॉरी वोवेल नहीं है, देन क्या चेक करना है? अल्फाबेट है कि नहीं. तो आप मीन्स अदर कंडीशंस के अलावा ऐड करोगे एंड चेक क्या करेंगे? एंड आइदर कैरेक्टर मस्ट बी अपर और कैरेक्टर मस्ट बी लोअर. एंड नेक्स्ट कंडीशंस किसके लिए हैं? आफ्टर एंड ऑपरेटर मीन्स चेक क्या करोगे? आइदर अपर और लोअर.
अगर कंसो वॉवेल्स फाउंड नहीं हो रहा है देन अपर या लोअर है देन 100% क्या हुआ कंसोनेंट, देन अपर के लिए कंडीशन अप्लाई करेंगे और लोअर बाय अप्लाइंग एंड ऑपरेटर। एंड आस्की वैल्यू ऑफ सी एस ग्रेटर देन इक्वल्स टू ए एंड आस्की वैल्यू ऑफ सी एस लेस देन इक्वल्स टू अपर जेड, दिस द कंडीशन फॉर चेकिंग अपर। और आस्की वैल्यू ऑफ सी एस ग्रेटर देन इक्वल्स टू स्मॉल ए एंड आस्की वैल्यू ऑफ सी एस लेस देन इक्वल्स टू स्मॉल जेड लाइक दैट। इस फर्स्ट कंडीशन अगेन लेट्स सी दिस एग्जांपल, फर्स्ट केस में अगर नॉट ऑपरेटर को रिमूव कर दिया जाता है ना, कंडीशन किसके लिए वॉवेल्स के लिए, वॉवेल्स के केस में ट्रू आएगा, नॉन वॉवेल्स के केस में फॉल्स, नॉन वॉवेल्स आया देन क्या हो जाएगा फॉल्स। लेकिन इससे ये पता चल जाएगा अगर इससे फॉल्स आया देन फॉल्स नॉट ऑपरेटर के थ्रू ट्रू में कन्वर्ट होगा, ट्रू में कन्वर्ट होने के जस्ट बाद देन अब इससे चेक क्या हुआ, इससे ट्रू नॉट से अगर ये ट्रू हो चुका है तो ये केस क्लियर हो चुका है, गिवन कैरेक्टर इज नॉट वॉवेल्स क्लियर आफ्टर दैट एंड कंडीशन। अब चेक क्या करना है, अगर वॉवेल्स नहीं है देन पॉसिबल केस क्या हो सकते हैं, या तो कंसोनेंट या फिर स्पेशल सिंबल और डिजिट्स। अब आपको वेरीफाई करना है गिवन कैरेक्टर वॉवेल्स नहीं है तो क्या होगा, आइदर कंसोनेंट, अगर कंसोनेंट है तो 100% इसका टाइप क्या हुआ अल्फाबीट। देन अब आपको कंडीशन के अकॉर्डिंग टेस्ट क्या करना है, अगर कंसोनेंट सॉरी वॉवेल्स नहीं है देन अल्फाबीट होना चाहिए, अगर अल्फाबीट है देन 100% इसका टाइप क्या हुआ कंसोनेंट। इसलिए सेकेंड कंडीशन किसके लिए है, दिस कंडीशन इज अप्लाइड फॉर चेक द गिवन कैरेक्टर इज अल्फाबीट और नॉट। इस पहले ये कंडीशन राइट करना पॉसिबल देन सेकेंड कंडीशन राइट करना पॉसिबल, दोनों की मीनिंग कैसे सेम। आफ्टर दैट अप्लाई क्या करेंगे यूजिंग कंडीशनल ऑपरेटर, से यस अदरवाइज से नो क्लियर, दिस द फाइनल सॉल्यूशन ऑफ प्रॉब्लम 3, दिस वन इज कंप्लीटेड। नेक्स्ट वन वी आर सॉल्विंग प्रॉब्लम 2 इन सेम मैनर्स। प्रॉब्लम 2 के केस में अगेन इनपुट्स में क्या रिक्वायर्ड हुआ कैरेक्टर, देन रिमेनिंग केस में इसका रिमूव कर रहा हूं अगेन। नेक्स्ट वन इन दैट केस रीड दिस एग्जाम्पल प्रॉब्लम 2, चेक गिवन कैरेक्टर इज अर्थमेटिक ऑपरेटर और नॉट, हाउ मेनी अर्थमेटिक ऑपरेटर्स आर पॉसिबल, देर आर 5 प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवीजन मॉड्यूलो। इस केस में कोई अपर या लोअर का केस कॉन्सेप्ट नहीं हुआ, सिंपली डायरेक्टली कंपेयर करना है लाइक दैट इन द फॉर्म ऑफ कैरेक्टर्स, कैरेक्टर्स हमेशा सिंगल कोट से रिप्रेजेंट होंगे। देन इस केस में अगर किसी भी गिवन कैरेक्टर का आस्की वैल्यू किसी भी सिंबल से मैच होता आउट ऑफ देन 5 सिंबल्स, अगर किसी भी सिंबल से मैच होता देन 100% गिवन कैरेक्टर का टाइप क्या हुआ अर्थमेटिक ऑपरेटर अदरवाइज नॉट अर्थमेटिक ऑपरेटर। तो टोटल कंडीशंस कितने अप्लाई करोगे 5 कंडीशंस, प्लस एट ए टाइम कोई भी कैरेक्टर या तो प्लस हो सकता है या माइनस हो सकता है, मल्टीप्लीकेशन या डिवीजन और मॉड्यूलो, देन इसको कंबाइंड किससे करें और ऑपरेटर से। इफ आस्की वैल्यू ऑफ सी एच इज इक्वल इक्वल आस्की वैल्यू ऑफ प्लस, अगर ये कंडीशन ट्रू है देन डिस्प्ले क्या कराएंगे यस, और अगर ये कंडीशन फॉल्स है देन क्या, देन अदर पॉसिबल केस कितने बचते हैं रिमेनिंग 4 केस, और आस्की वैल्यू ऑफ सी एच इज इक्वल इक्वल टू माइनस, सपोज दैट ये दोनों ही कंडीशन फॉल्स हैं देन रिमेनिंग पॉसिबल केस कितने बचते हैं 3 केसेस। इफ आस्की वैल्यू ऑफ सी एच इक्वल इक्वल्स टू मल्टीप्लाई सिमिलरली, और अगर इन तीनों में से तीनों कंडीशन फॉल्स है देन रिमेनिंग पॉसिबल केस कितने हैं आस्की वैल्यू ऑफ सी एच इक्वल इक्वल्स टू डिवीजन ऑपरेटर, और आस्की वैल्यू अगर डिवीजन से ही मैच नहीं रहा देन फाइनली मैच किससे करेंगे मॉड्यूलो ऑपरेटर, अगर इसका आस्की वैल्यू मॉड्यूलो के इक्विवेलेंट है, अगर इनमें से एक भी कंडीशन ट्रू है देन गिवन कैरेक्टर का टाइप क्या है अर्थमेटिक ऑपरेटर अदरवाइज नॉट अ अर्थमेटिक ऑपरेटर, फाइनली सेम कंडीशन पुट करेंगे इन दैट एग्जाम्पल। प्रिंट एफ परसेंट एस इफ सी एच इक्वल इक्वल टू
ऑपरेटर प्लस, या अगर सी एच का आस्की वैल्यू प्लस के इक्वल है देन कंडीशन ट्रू होगा, और के केस में फर्स्ट कंडीशन ट्रू देन रिमेनिंग ऑपरेटर टेस्ट करने की जरूरत ही नहीं, डायरेक्टली क्या आएगा से ट्रू, ट्रू मीन्स यस, अदरवाइज कंडीशन फॉल्स है देन मैच क्या करेंगे एन अदर कंडीशन सी एच इक्वल इक्वल आस्की वैल्यू ऑफ माइनस और सी एच इक्वल इक्वल आस्की वैल्यू ऑफ मल्टीप्लीकेशन और आस्की वैल्यू ऑफ सी एच इक्वल इक्वल टू डिवाइड और आस्की वैल्यू ऑफ सी एच इक्वल इक्वल टू मॉड्यूलो, टोटल कंडीशंस कितने फाइव, वन टू थ्री फोर फाइव। अगर एक कंडीशन ट्रू है देन अप्लाइंग क्वेश्चन मार्क अकॉर्डिंग टू कंडीशनल ऑपरेटर, कंडीशनल ऑपरेटर में अगर कंडीशन ट्रू है टोटल पॉसिबल केस कितने हो आइदर ट्रू और फॉल्स, इफ कंडीशन इज ट्रू देन से यस अदरवाइज से नो, दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ प्रॉब्लम टू, क्लियर। नेक्स्ट वन प्रॉब्लम वन, दिस इज द सिंपल केस, प्रॉब्लम वन जनरली यूज करेंगे इन केस ऑफ, जब इन केस ऑफ व्हाइल लूप, जब व्हाइल लूप के थ्रू n टाइम्स आप इनपुट्स कीबोर्ड से रीड करोगे देन आप डिस्पीकर ऑफ समथिंग डू यू वांट टू एंटर अनदर इनपुट लाइक दैट, इस टाइप के सिचुएशन यूज क्या करेंगे, या तो y प्रेस करोगे या n, अगर y प्रेस किया देन डिस्पीकर आना यस अदरवाइज नो, इफ गिवन कैरेक्टर्स इफ आस्की वैल्यू ऑफ गिवन कैरेक्टर इक्विवेलेंट टू वाई देन डिस्पीकर आना यस अदरवाइज नो, मीन्स अगर यस नो के बेसिस पर एक्शन परफॉर्म करना है देन यस के लिए कंडीशन क्या बनाएंगे y, तो y के केस में पॉसिबल केस कितने होंगे, देर आर टू पॉसिबल केस, y या तो अपर केस में लोअर केस में एग्जिस्ट करेगा या फिर अपर केस में, इसलिए कंडीशंस भी कितने अप्लाई करेंगे, देर आर टू कंडीशंस लाइक दैट, इफ आस्की वैल्यू ऑफ सी एच इक्वल इक्वल्स टू अपर केस अपर y और अदर पॉसिबल केस क्या है, और आस्की वैल्यू ऑफ सी एच इक्वल इक्वल्स टू लोअर y, इन दैट केस अगर इनमें से एक भी कंडीशन ट्रू है देन डिस्प्ले कराएंगे यस से यस अदरवाइज से नो लाइक दैट, इस टाइप से यस नो के बेसिस पर प्रॉब्लम सॉल्व करना पॉसिबल है।